तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है मुकेश और मैं आ गया हूँ एक नए वीडियो के साथ में। तो यार मैं करीब 2-3 दिन से वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा बिजी था और मैं कहीं घूमने भी गया था। तो उसके लिए दिल से सॉरी भाई, और आपके लिए वीडियो नहीं डाल पाया। तो आज हम बात करने वाले हैं हमारे मैक्स प्रो M1 के अंदर साउंड की प्रॉब्लम है और चार्जिंग की भी प्रॉब्लम है और डिस्चार्ज भी हमारे जो मैक्स प्रो M1 की बैटरी है वो जल्दी हो जा रही है। तो आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे और थोड़ी सी टिप्स आपको देंगे कि भाई मैक्स प्रो M1 की बैटरी को हम कैसे ठीक कर सकते हैं और जो चार्जिंग टाइम है उसको कैसे बढ़ा सकते हैं। तो मैंने एक वीडियो आपके पहले बताई हुई थी कि मैंने एक मैक्स प्रो M1 का चार्जर ख़रीदा हुआ था मैक्स प्रो M1 के लिए, जो कि सिस्का का 5 वोल्ट 2 एम्पियर का एक नॉर्मल चार्जर था। तो उस चार्जर के अंदर यहाँ पर क्वालिटी भी मतलब ठीक ठाक था हमारे मैक्स प्रो M1 के लिए और बहुत अच्छा भी चार्जर था, लेकिन मैंने उसको वापस रिटर्न करवा दिया। तो यहाँ पर मैं अब बात करूँ तो उसके अंदर भाई 3.5 घंटे चार्ज होने में लगते थे, फुल चार्ज होने में। लेकिन उसके बाद यहाँ पर चार्जिंग का जो बैटरी था वो अच्छा चलता था। लेकिन अभी मैं थर्ड पार्टी चार्जर से यूज़ कर रहा हूँ, चार्ज कर रहा हूँ, लेकिन उसके अंदर ही बहुत अच्छी हमें बैटरी लाइफ देखने को मिल रही है और बहुत अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है। भले ही 3.5 घंटे लगते हैं लेकिन एकदम मतलब बहुत अच्छा यहाँ पर रिस्पॉन्स आ रहा है हमारे मैक्स प्रो M1 की बैटरी के तहत। तो अगर आपकी मैक्स प्रो M1 के अंदर कुछ या फिर चाहे 3GB 4GB या 6GB वाले वेरिएंट ही क्यों ना हो, तो उसके अंदर आपको एक ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है ग्रीनिफाई। जो आपके जो बैकग्राउंड में ऐप्स चलती रहती हैं, कभी भी कोई भी ऐप चल रही है तो उनको डिलीट करता है, उनको फोर्स स्टॉप कर देता है और बैकग्राउंड से जो भी ऐप चल रही है उन सभी को रोक देता है। तो आप भी उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर के अंदर। उस ऐप का नाम है ग्रीनिफाई। तो हर एक प्रकार का एक ऐप रहेगा, उसको आपको डाउनलोड करके परमिशन देके तो यहाँ पर आपने जो मैक्स प्रो M1 की बैटरी लाइफ है उसको भी थोड़ा बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। और साउंड की बात करें तो साउंड तो भाई मेरा भी ख़राब हो चुका है, एकदम फटी सी आवाज़ आती है और थोड़ी सी मतलब बेकार सी आवाज़, और जो वॉल्यूम है वो भी स्लो है। तो इसके लिए तो आपको भाई यहाँ पर अगर मेरे जैसा प्रॉब्लम है तो आपको साउंड चेंज करवाना पड़ेगा। और ध्यान रहे भाई, कुछ भाइयों ने चेंज करवाया भी है, लेकिन यहाँ पर उन्होंने कुछ लोकल साउंड को अपने मैक्स प्रो M1 में डलवा लिया है, तो इस कारण से भी प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए जो ओरिजिनल साउंड है NXP वाला वही आप साउंड डलवाएं अपने मैक्स प्रो M1 के अंदर। और एक डॉट साउंड नाम से एप्लीकेशन भी आता है जो पिक्सल एक्सपीरियंस रोम के अंदर में देखने को मिलता है, उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। वो शायद आपको प्ले स्टोर पर या गूगल के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा, इसलिए उस ऐप को डाउनलोड करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो उस ऐप का नाम है साउंड। तो साउंड के प्रकार का आपको आइकॉन देखने को मिल जाएगा। तो इसी तरीके से आप अपनी मैक्स प्रो M1 की बैटरी लाइफ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। और जो बात है यहाँ पर चार्जिंग टाइम की, तो भाई चार्जिंग टाइम तो मेरा भी ले रहा है बहुत ज़्यादा, तो लेकिन बैटरी लाइफ भी बहुत अच्छी ठीक ठाक चल रही है। तो बस यही थी छोटी सी टिप्स। और आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, क्योंकि मैक्स प्रो M1 से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं अपने चैनल के ऊपर, इसलिए सब्सक्राइब कर लें। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और थैंक्स फॉर वॉचिंग।